हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम लेके आए हैं लीसेट टैबलेट। इसके यूज और साइड इफ़ेक्ट के विषय में बात करेंगे। तो आइए चलते हैं वीडियो को आगे बढ़ाते हुए। फ्रेंड्स, लीसेट टैबलेट को लियोसेट्राजिन टैबलेट के नाम से भी जाना जाता है और यह एक अच्छा दवा है और एंटीबायोटिक दवा है। इसके यूज़ के विषय में पहले हम बात कर लेते हैं। फंगल इन्फेक्शन, खुजली, सर्दी जुखाम, आँखों में पानी आना, आँखों में जलन, छींक आना, आँखों में रेडनेस, इस तरह की समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स। और इसको यूज़ करने के बाद कुछ इस तरह के आपको साइड इफ़ेक्ट दिखे, जैसे नींद आना, कब्ज़, इस तरह की कुछ समस्या आपको दिखे तो ये साइड इफ़ेक्ट मामूली साइड इफ़ेक्ट है, लेकिन अपने डॉक्टर के पास जाके एक बार सलाह लेके ही इस टैबलेट को खाएं। फ्रेंड्स, आइए सामने से देख लेते हैं इस टैबलेट को। देखिए, MRP इसका 61 रुपीज़ है और कुछ देखने में इस तरह का ये टैबलेट लगता है। और फ्रेंड्स, इसको 10 साल से बड़े उम्र के बच्चे या कोई बड़े उम्र के है जो वो एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं, और जो 10 साल के नीचे है या 5 साल के नीचे है वो हाफ टैबलेट, मतलब कि आधा गोली खाना खाने के बाद सुबह या शाम ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत बढ़िया दवा है आँखों के रेडनेस के लिए, या छींक आ रही है तब भी इसका यूज़ किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, यह रहा रिव्यू। फ्रेंड्स, हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और अधिक अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलिएगा। थैंक यू। हम फिर आएंगे अगली रिव्यू के साथ, आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू।